सबसे पहले अब इन लिलीविल वासियों की एकता का सिंबल हमें उड़ाना पड़ेगा। एक मिनट, यूनिटी का सिंबल उड़ाना पड़ेगा? ये कम्युनिटी हॉल, पूरा कम्युनिटी हॉल उड़ाना है। शिट भाई, जल्दी। हमारा कम्युनिटी हॉल उड़ा रही है। जल्दी करो। भाई हमारा कम्युनिटी हॉल उड़ा रही है भाई। उसे जला दी। ओए वो चला। भाई हमारा लिलीविल हमारी आंखों के आगे फोड़ रहे भाई। यार नहीं यार, क्या इधर ऊपर? अबे इन लोगों ने आग लगा दी पूरी उसमें। अबे हमारे कम्युनिटी में आग लगा दी भाई।